ऐसी एक चीज जो कि घर की मम्मियाँ, घर की भाभियाँ छोड़ देती हैं और जिस कारण से वो खाना बहुत अच्छा बना सकती हैं? मैं जो करता हूँ ना, भगवान की आरती करी, फिर धीमे से भजन चला देता हूँ। ठीक है। तो वो एक मूड, अगर आपका फ्रेश है ना, मूड अच्छा है, तो वो खाने में भी आपका ऑटोमेटिकली दिखेगा। आपको एकदम से ये जल्दी नहीं है कि खाने को जल्दी से बना के खत्म करना है मेरे को। उसको प्यार से पकाओगे खाने को, तो वो राइट। अच्छे से जब चीज़ पकेगी, अच्छे से बनेगी, आपका ध्यान रहेगा कि हाँ, इसको ऐसे करना चाहिए था। जल्दबाज़ी नहीं करोगे, वो खाना तो अच्छा बनेगा ही।